পর্যবেক্ষণ করার মতো লোক এখানে, আরে কাজের ক্ষেত্রে তো জিরো। আমরা তো নোংরা না, কিন্তু এই যে ওয়ার্ড নোংরা জনে আমরাও আছি নোংরা, জিরো পয়েন্ট আমি বলবো। আর আমি কি বলবো, উনি কোনো গলিতে কোনো পাড়ায় গিয়ে ঘুরে না, কার কি সমস্যা উনি দেখেন না, একদম জিরো। কাম তো কিয়াই হে থোড়া বহু, এসব বাত নেই যে পুরাই কাম নেই কিয়া। জলের এখানে অভাব আছে, দুর্গা সিং হামারা আতা ওয়ার্ড মে আতা হ্যায় দেখ রেখ করতা হ্যায়, জো ভি অভি কম বস হোতা হ্যায় ওহি মতলব অভি 10 মে 10 পয়েন্ট অভি উসি কা পাস মে। ওয়ার্ডের তো দীর্ঘদিন যাবৎ কোনো কাজকর্ম হয় না আমাদের এখানে। ওয়ার্ডের মূল সমস্যা হচ্ছে ওয়ার্ড পর্যবেক্ষণ করার মতো লোক এখানে, আমাদের ওয়ার্ডের উন্নতি হোক। আরে কাজের ক্ষেত্রে তো জিরো, কোনো কাজ হচ্ছে না এই ওয়ার্ডে। নতুন কাউন্সিলরের কাছে জনসাধারণ যেটা আশা থাকে সেটাই থাকবে, আমার পরিষ্কার পরিচ্ছন্ন থাকুক, জলের ব্যাপারটা একটু পরিষ্কারভাবে আমরা পেতে চাই, লাইট সেটা চাই, ড্রেন আছে পরিষ্কার হোক, সময় মতো পর্যবেক্ষণ করা হোক, এবং যারা জনসাধারণ আছে তাদের সঙ্গে আলোচনা বিষয়টা করে এখানে সমস্যা সেগুলো বৃদ্ধ ভাতা থেকে আরম্ভ করে অনেক কিছুই আছে, সমস্যা অনেক। এখানে পরিষ্কার নামের তো কোনো জিনিসই নাই, কোনো কথাই নাই। আজকে এক বছর পরে ড্রেন পরিষ্কার হইল, তাও দুই মাস ধরে বলতে বলতে কাউন্সিলর তিনবার দেখে গেছে, এই যে ইলেকশন আছে বলে কালকে লোক পাঠাইছে। কি বলবো, আমরা তো মনে হয় কি আমরা তো নোংরা না, কিন্তু এই যে ওয়ার্ড নোংরা জনে আমরাও আছি নোংরা। প্রধান সমস্যা হলো ড্রেন পরিষ্কার নাই, রাস্তাঘাট পরিষ্কার নাই, হ্যাঁ জলের সমস্যা তো কঠিন সমস্যা আছে এখানে, এখানকার লোক বাইরে যায় জল আনতে, জিরো পয়েন্ট আমি বলবো। আর আমি কি বলবো, কেন আমরা খুশি নাই তো, আমাদের কোনো কাজে হচ্ছে না ওয়ার্ডের কাজ, আমাদের ওয়ার্ডে যা কাজ আছে ওটাই তো আমরা চাবো, প্রাসমাতে কেউ কাজ করাবে না নিজের বাড়ির কাজ, হ্যাঁ রাস্তাঘাট লাইট বিজলি পানি এগুলো তো লাগবে। পরিচ্ছন্ন বলতে আমাদের ওয়ার্ডে কোনো পরিষ্কার পরিচ্ছন্নতা নেই, আর দু নম্বর কথা হলো খাটাল, ঘরে ঘরে খাটাল, খুব কাউন্সিলরের বাড়ির পাশে খাটাল, সব খাটাল নিয়ে উনি বসবাস করে এখানে কাউন্সিলর, রাস্তা ড্রেন সাফ করে না, 6 মাস হয়ে গেলো, ড্রেনের উপর দিয়ে গোবর বইছে, ঘরের ভিতরে ভিতরে খাটাল, পাশেম্বর বাটাল সন্তোষীনগর নতুন পাড়া নিয়ে এটা ওয়ার্ড, বিশেষ করে গঙ্গানগরে ঘরের ভিতরে ভিতরে খাটাল, রাস্তা দিয়ে গোবর বয়ে যাচ্ছে, ড্রেন ওভার হয়ে রাস্তায় গোবর বয়ে যাচ্ছে, কাউন্সিলরকে বলি লিখকে দিয়ে হ্যাঁ লিখে তো দিলাম, কোনো শোনাই নেই, উনি কোনো গলিতে কোনো পাড়ায় গিয়ে ঘোরে না, কার কি সমস্যা উনি দেখেন না, কোনো পয়েন্ট নেই ওনার, একদম জিরো। কারণ কি আমাদের যে কাউন্সিলর উনি তো কাউন্সিলর নয়, উনি তো পয়সা বিক্রি হওয়া কাউন্সিলর, উনি তো আগে বামফ্রন্টের কিছু পাতি হয়ে উনি জিতেছিলেন, তারপরে উনি বিক্রি হয়ে গেলেন এই ওয়ার্ডে পয়সা লড়ে, আমি তো আমরা তাই বলবো পয়সা লড়ে তো উনি বিক্রি হয়ে গেছে। আশা আমাদের রাস্তাঘাট এই নালা গোবর খাটাল এগুলোই চাই, আর কি চাই। सफाई तो एक एक महीना दो दो महीना तक नहीं हो रहा है यहाँ पे सफाई, सफाई तो नाला अभी देखिएगा तो उसे पता चल जाएगा आपको, बोलने के बाद भी आ रहा है जा रहा है यही खाली डेली चलता है एक एक महीना तक, अभी तो नाला खुद देखिएगा तो पता नहीं चलेगा, घर का गली में भी पानी चल जाता है नाला का, मेन प्रॉब्लम यही है नाला सफाई होना चाहिए, ड्रेन सफा रहना चाहिए, पानी का संसाधन होना चाहिए, पानी के लिए आदमी देखिए कहाँ से कहाँ, अभी एक औरत गई है उधर वहाँ तक जाती है भरने के लिए, 10% में हम 6% 7% देंगे, यही सब साफ सफाई लोग को क्या चाहिए, काउंसलर होता है आप मुखिया बनाते हैं किसी को आपको सफाई सुथरा करने के लिए ना, और आदमी को क्या चाहिए, भूखा पेट आदमी मरता है उसको खाना तो नहीं खिलाता है कोई, यही सब है साफ सुथरा होना चाहिए, पानी का व्यवस्था होना चाहिए, रोड सड़क सही रहना चाहिए। কম নাকা বাড়াবাড়ি, মেন প্রবলেম তো সবসে জাদা প্রবলেম পানি, আর অভি অভি তো পাইপ ইলেকশন কা টাইম আয়া তো অভি পাইপ ভি বিছ গিয়া অভি 15 দিন পহলে,
पानी का तो एकदम जब से पानी है तब से ये सुविधा है। अब हम लोग देखिए ना नीचे में वहाँ पे काट के पीने पे मजबूर है नाली में। पुराना काउंसलर तो काम तो किया ही है थोड़ा बहुत, ऐसा बात नहीं जो पूरा ही काम नहीं किया, अगला भी काम किया है, लेकिन उस हिसाब से जितना ध्यान देना चाहिए वार्ड में, जो पिछड़ा वार्ड है उस हिसाब से ध्यान नहीं दिया। 10 में तो क्या बता सकते हैं, 6 पॉइंट तो देना ही चाहिए, 4 पॉइंट वही बात है ना, मतलब उनको भी ध्यान देना चाहिए ना वार्ड में, थोड़ा ध्यान तो मैंने उतना ध्यान नहीं दिया गया। जो विशेष मुद्दा था पानी का, सबसे पहले इनको पानी ही हल करना चाहिए था, जो एकदम क्लियर करके, जो पहले पानी का काम क्लियर कर लिया। रोड घाट तो देखिए साल भर पहले बना है, फिर से तोड़ के फिर से पाइप लगाना, ये तो आर्थिक नुकसान हम लोग का ही है। नया काउंसलर तो अभी देखिए अभी कौन सा आता है, बढ़िया आदमी आएगा तो बढ़िया काम होगा। और इस घर तो करते से या कौन आसलो आज के सकाल में आसलो वाडे এখন সাফ করতেছে, জলের এখানে অভাব আছে, এখান থেকে ওইদিকে জল পড়ে না, এখানে একটু সবসময় আসে না, কখন কখন আসে। এখন তো আমার 5 নম্বর ওয়ার্ডে জলের বিপত্তি আছে, আমি তো মান চালিয়ে যে পুরানা কাউন্সিলর আমি মান চালিয়ে দুর্গা সিং, দুর্গা সিং আমারা আতা ওয়ার্ড মে আতা হয় দেখ রেখ করতা হয় যো ভি অভি কম বয়স হতা হয় ওই মতলব অভি 10 মে 10 পয়েন্ট অভি উসি কা পাস মে नहीं, हम लोग का अभी उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई आपत्ति नहीं है। अब नया काउंसलर आएगा तो उसको भी काम देखा जाएगा कैसा काम करता है नहीं करता है, तब अभी देखे नहीं है नया काउंसलर के आने के बारे में। सर्वप्रथम तो मैं धन्यवाद जताती हूँ कि आप हमारे वार्ड में आए सर्वे के लिए, और दूसरी नंबर बात कि ठीक ही पब्लिक जो बोल रहे हैं वो ठीक ही बोल रहे हैं, क्योंकि अभी हाल फिलहाल हम लोगों का एक महीना से करीबन 1.5 महीना से मौनी बाबा के प्रांगण में पानी का काम चल रहा है, जिसके अंतर्गत जो बनाया हुआ रास्ता भी था वो भी आप देख सकते हैं कि हमारा भी ये घर के सामने तोड़ा हुआ है। जो मेस्टिक रोड भी किया हुआ था अभी एक साल भी नहीं हुआ, उसको भी तोड़वाना पड़ा। मैंने प्राय गली गली में हम लोगों का एक है कि पाइप का पानी का पाइप का लाइन हम लोगों का बीच जाए, जिसके अंतर्गत हम लोग का नाला में भी कुछ माटी चला जा रहा है कुछ, और जितना भी हो रहा है हम लोग लेबर दे के साफ करवा रहे हैं। अभी लगन माने शादी का समय था, सीजन था, उसमें हम लोग बहुत सारा लेबर दिए, ये सब चल रहा है। लेकिन पानी पानी मेरे ख्याल से कि इलेक्शन से पहले आश्वासन मिला है हमको कॉरपोरेशन से, इलेक्शन से पहले मिल जाने का आश्वासन है, लेकिन हो सकता है कि एक महीना और लगेगा। ड्रेन का सफाई मोटा मोटी हम लोग प्राय जितना सकते हैं उतना करवाते हैं, पब्लिक का जैसे सुबह से ही हमारे पास फ़ोन आता है उस हिसाब से हम लोग पब्लिक के जहाँ से भी फ़ोन आता है वहाँ से ही हम लोग लेबर भेज देते हैं। और 3 किलोमीटर प्राय हम लोगों का वार्ड है, लंबा वार्ड है, तो लेबर थोड़ा शॉर्टेज है। CPM एक साल जैसे 2015 में मैं जीती थी, 2016 में मैंने TMC ज्वाइन कर लिया, कुछ मेयर थे अशोक भट्टाचार्य उनके दुर्नीति के कारण मैंने अपना दल छोड़ के TMC में योगदान दिया। लेकिन 5 साल तक तो अशोक भट्टाचार्य ही थे जो हमारे वार्ड को सौतेला व्यवहार किए, लेबर नहीं दिए। कितना बार हम लोग बोर्ड मीटिंग में हमने हल्ला किया, हमारे रंजन सरकार जी ओपोजिशन लीडर थे उनको साथ लेके हमने हल्ला किया, बोरो में कितना हम लोगों ने बोरो मीटिंग में हम कितना माने आवेदन भी किए संघर्ष भी किए, लेकिन लेबर जो मर गया हम लोगों का वो नहीं मिला, जो रिटायर हो गया उसके जगह पर लेबर नहीं मिला, दुर्नीति तो उनका था। 7 महीना 6 महीना से तो गौतम देव एडमिनिस्ट्रेटर चेयरमैन हुए, तो 7 महीना में वो बहुत ही चेष्टा किए, हमारे वार्ड में 5 लेबर एक्स्ट्रा दिए, तो भी जितना सकते थे हम लोग काम किए हैं।
199, नाउ ओपन इन प्लैनेट मॉल, आपका अपना विश्वसनीय एवं भरोसेमंद ब्रांड जो दे रहा है 70% का डिस्काउंट ऑफर। ऑफर सीमित समय के लिए। कुर्ती 199, द प्लैनेट मॉल सिलीगुड़ी।